देसी जुगाड़ से एक जड़ में 2 फल लगाए, कुछ इस तरह से टहनी लेके आना है और उस टहनी को कटिंग कर लेना है। टहनी कटिंग करने के बाद दोनों साइड से कटिंग करना है। कटिंग करने के बाद इस तरह से छिलकर और इसमें कोलगेट लगा लेना है। दोनों साइड कोलगेट लगाकर ऐसे एक एप्पल में इस तरह से कटिंग कर लेना है। कटिंग करने के बाद इसमें इस टहनी को उठाकर लगा देना है। टहनी लगाने के बाद इसमें कोलगेट लगा लेना है। लगाने के बाद इसके एक कटोरी में एक अंडे लेना है और एक अंडे को निकाल लेना है। निकालने के बाद इसमें एलोवेरा जेल कटिंग करके डाल देंगे। डालने के बाद इसमें केमिकल डालना है। केमिकल डालने के बाद मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। मिक्स करने के बाद इसको इस गड्ढे में डालना है। अच्छी तरह से गड्ढा कर लेंगे कुछ इस तरह से। और गड्ढे करने के बाद इस केमिकल को आधा डालेंगे। आधा डालने के बाद इस एप्पल को डालेंगे। डालने के बाद इसको अच्छी तरह से ढक देंगे मिट्टी से। मिट्टी से ढकने के बाद इस केमिकल को डालेंगे पूरा। डालने के बाद इसमें पानी फुहारा मारेंगे। पानी फुहारा मारने के बाद इसको अच्छी तरह से ढक देंगे। ढकने के बाद कुछ दिनों बाद हमारा पौधा लग के तैयार हो गया है। क्या आप भी अपनी मम्मी पापा खोना नहीं चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। अपडेट पाने के लिए कुछ तरह से हमारा पौधा लग के तैयार हो गया है। और इसको हम दूसरे गमले में फिक्स करेंगे और फिक्स करने के बाद इस पर केमिकल डालेंगे। केमिकल डालने के बाद पानी फुहारा मारेंगे। पानी फुहारा मारने के बाद इसको कुछ इस तरह से हम इसे अच्छी तरह से पौधा हमारा ग्रो कर दिया। ये देखिए हमें एक जड़ में 2-2 फल मिला, एप्पल और अमरूद का, दोनों को एक साथ फल उगाए।